गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं चिकन की दम बिरयानी। यहाँ हमने चिकन को मैरिनेशन करके थोड़ी से आपको वीडियो नहीं दिखा पाए चिकन कैसे हमने चिकन को मसाले में कोटिंग किया है। अभी हम बस इतना दिखा रहे दम देने वाले हैं। यहाँ पे सारे मसाले रेडी करके रखे हैं, बिरयानी मसाले पीस के रखे हुए हैं। साज़ीरा हम बाद में यूज़ करते हैं, उसको भी रखे हैं। यहाँ पे बिरयानी में इतर और कलर है। यहाँ हम चिकन बिरयानी बनाने वाले हैं। ऊपर से गार्निशिंग के लिए 2 अंडे दिए हैं। यहाँ चावल भी बॉईल करके रख दिए हैं और ये सारे बिरिश्ता वगैरह भी रेडी करके रखे हैं। सबसे पहले हमने यहाँ दम के लिए तवा रख दिए हैं और उसके साथ ही साथ हमने चिकन को भी रख दिए हैं और इसे हम अभी दम लगाने वाले हैं। सबसे इसे गर्म होने के लिए इसे रख दिए हैं। तावा गर्म हो चुका है। हम इसी चावल में थोड़ी थोड़ी करके सारे मिक्सचर ऐड करने वाले हैं। सबसे पहले हमने यहाँ थोड़ी से बिरिस्ता ऐड करने वाले हैं। उसके बाद पुदीना का पत्तर का लेयर देने वाले हैं। थोड़ी से है इसीलिए कम कम लेयर दे रहे हैं और उसके साथ साथ हम इसमें चावल भी ऐड करने वाले हैं। दिखा देते हैं आप लोगों को। पहले एक परत लगा दी है, उसके बाद हमने पुदीना और प्याज को फिर से इसमें लगा देते हैं। और उसके बाद हम फिर से चावल लगा लेते हैं इसके साथ। फाइनली चावल दे दिए हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे ऊपर से बिरयानी के मसाले भी ऐड कर देना है। हम भूल गए हैं बीच में बिरयानी मसाला ऐड करने, इसीलिए ऊपर से सारे मसाले थोड़ी सी ऐड करना है क्योंकि हमने कुरमा में बिरयानी के मसाले ऐड किए हुए थे। उसके बाद हमने साज़ीरा को हाथ में रगड़ कर डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे हमने कलर भी ऐड करते हैं। सबसे पहले ऑरेंज फूड कलर ऐड किए, उसके बाद ग्रीन फूड कलर ऐड करते हैं। उसके बाद हमने ये पुदीना और प्याज के लेयर लगा देते हैं। साथ ही साथ हम इसमें सारे अंडे भी रख देते हैं एक एक करके। चार और हम 4 अंडे रख दिए हैं। ऊपर से हमने थोड़ी से कलर जो इतर भी महक के लिए हमने इतर भी ऐड करनी है ताकि इसमें अच्छी तरीके से महक आ सके। हम यहाँ ज़्यादा नहीं, बस ½ kg चिकन में 4 अंडे बॉईल करके ऐड कर दिए हैं और ½ kg चावल दिए हैं। बस हो गया हमारा बिरयानी का लेयरिंग भी हो गया। अब हम इसे दम में लगा देते हैं। दम के बाद हम आपको वीडियो बनाकर दिखाएंगे कैसे बनी है। और आप लोग कमेंट में बताइए, आप लोग को कोरमे की रेसिपी चाहिए तो हम कोरमे की रेसिपी आपको बनाकर डालेंगे। चलिए हम लेयरिंग खोलने के वक्त आपको दिखाते हैं। गाइस अब हम दम खोलते हैं। देखिए यहाँ पे बच्चे सो जाते हैं, इसीलिए हमने जल्दी जल्दी करके खाना खोल देते हैं। देखिए सबसे पहले हम ढक्कन हटा देते हैं। यहाँ से भाप भी नहीं आया है, अभी स्लो मोशन में भाप आ रहा है, आप लोगों को दिखेगा नहीं। क्या करेंगे, बच्चे छोटे बच्चे हैं। यहाँ पे हमने बिरयानी को अच्छे तरीके से मिला लेते हैं। देखिए कैसा लगा है आप लोगों को वीडियो, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और माशाल्लाह से दानेदार हुआ है बिरयानी। और देखिए वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और अच्छी कमेंट कीजिए। ओके बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।